हे गाइस, मेरा भी नवीन अपडेट है नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज से हम बात करेंगे गाइस, अगर आपके फ़ोन्स में आपके मोबाइल में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, जैसे कि आपके फ़ोन्स में आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह मैसेज वगैरह प्राप्त होता है तो आपको साउंड सुनाई नहीं देता, तो आप कैसे इस तरह की प्रॉब्लम को आज फिक्स करेंगे। तो गाइस यह वीडियो को आप आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड उसके बाद देखिए आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। एंड यहाँ से आप देखिए साउंड मोड की बात करें तो यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन दिए जाते हैं, रिंगिंग, वाइब्रेट एंड साइलेंट मोड। तो आप यहाँ से रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिएगा, तो आपको जब भी कोई भी मैसेज वगैरह प्राप्त होगा, कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपको साउंड सुनाई देगा। एंड यहाँ से आप रिंगटोन्स वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर दीजिएगा, अलार्म वॉल्यूम को आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन्स में रिंगटोन्स सेट है क्या नहीं, नोटिफिकेशन साउंड सेट है क्या नहीं। तो यहाँ से आप नोटिफिकेशन साउंड को, यहाँ से आपको नीचे में टोन्स दी जाती है तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर लीजिएगा कोई भी एक टोन्स को। वाइब्रेट ऑन रिंग की बात करें तो आप इसे ऑन कर दीजिएगा। तो गाइस जैसा भी इसे ऑन करेंगे तो आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होता है तो आपके फ़ोन्स में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करता है, तो आप इसे भी ऑन करके यूज़ कर सकते। हैप्टिक्स एंड टोन्स की बात करें तो यहाँ पे आपको डायल पेड टोन्स ऑप्शन दिया जाता है, तो आप इसे भी ऑन कर दीजिएगा। लॉक स्क्रीन साउंड, तो आप जैसे अपने फ़ोन्स को लॉक करेंगे तो उसके बाद आपको साउंड्स मिलेगा। स्क्रीन शॉट साउंड्स की बात करें तो यहाँ से आप जब भी स्क्रीन शॉट को स्क्रॉल करेंगे तो आपको साउंड्स प्राप्त होगा। एंड यहाँ पे आप टच साउंड को भी इनेबल कर सकते। एंड और भी कुछ आपको ऑप्शन दिए जाते तो आप इसे यूज़ कर सकते। तो इस टाइप से आप यह सेटिंग्स कर लीजिएगा तो आपके फ़ोन्स में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।